So when we started, this was our first time playing this scrims, so we didn't know if somebody was coming with us. So we decided to land together in a small spot. Obviously हमें वहाँ पे लूट नहीं मिला सबके लिए, तो we decided to loot nearby compounds और हम वही लूट रहे थे for some time. Thankfully no one was around these parts. And जब हम सबने लूट कर ली, we decided to go to zone. अच्छा इन्होंने हमारे पोस्टर से तो लगा दिए हैं, मेरी बंदियां इतना उन्होंने शुगर लगाया हुआ ना ग्रुप में जल्दी से मूव किया. मैं आज Obviously, Indiana vehicles can be a risk, but they can also be useful, and in our case, they were useful. तो ये गाड़ी हमारी रोटेशन बहुत जल्दी और बहुत इजीली हो गई थी. और अभी तक वो भी नहीं, इन्होंने कुछ भी नहीं किया. आई गेस किसी को नहीं, हम पता नहीं जो, बट मुझे जो जिस चीज़ के लिए हम खेल रहे थे भाई वो तो मिला है ना. Marked a location. We saw people in the boot camp, like they were fighting each other. भाई इतनी लड़ाई हो रही है. हेलो गाइस, यार मैं ये वाला घर थोड़ा करके आई. किधर नॉक किया पूरा करो. Marked a location. घर क्या लूट करने भाई, घर पीछे में से भी बंदे आ रहे हैं. प्रेज अच्छे होते. मिस्सी आगे क्यों जा रही हो? जाना नहीं आगे. ये ऊपर से बचा रही है. ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो. So I told my team मारो इसको पूरा करो. to go from the ये front इधर मिस्सी. and I went from the left. आओ. रुको रुको रुको. उसका बंदा आएगा उसको रिवाइव करने. नॉक आ जाओ. दो नॉक है, जल्दी घुसो मिस्सी इस वाले. यहाँ पे नॉक Marked किया a मैंने. location. And फिर हमने भाई मैं आगे आ चुकी हूँ. मिस्सी क्या मतलब तुम अकेले मरोगी? दो बंदे नॉक हैं उधर. चलो चलो ये बार राउंड साथ ही यहाँ से दूर से देती है कवर. नेड कर दो. वो अंदर रिवाइव करने गया एक बंदा. मैं तो आगे जाऊंगी थोड़ा. जी भाई नीड है ही नहीं. उधर ही छुपा हुआ है. रुको रुको मैं आ रही हूँ. नाइस. ओ भाई अपनी करवा लो मिस्सी से. बस मैंने मारा था. यार ये वाला सही. ओ भाई हम इन लोगों जोन ने आगे मारा. मूव किया, तो हमने जब आगे मूव किए तो कितना हमारे कोई? सामने ही बंदे थे. So we decided against it. Like we decided to go on the other side. हम लोग इस साइड आए और यहाँ पे भी बंदे थे. And they were spraying at us continuously from different angles. And गंदा मार है मुझे. so somehow भाई अब कैसे भागेंगे यहाँ से? नेट्स कराओ सर. यहाँ पे मैंने डिसाइड किया कि मैं थोड़ा साइड से जाती हूँ. तो उस साइड पे भी बंदे थे, तो मैंने वहाँ पे स्मोक कर दिया टू कवर माई सेल्फ फ्रॉम देम. एंड देन फिर मैंने डिसाइड किया पानी से क्रॉस कर लूँ ताकि वो घर में है. ओए भाई obviously everything is a risk when you do it. तो यहाँ पे भी एक रिस्क ही था मेरा इस साइड से जाना. अगर मैं स्पॉट हो जाती तो obviously elimination for me, but to my surprise
वो लोग सिर्फ मेरे टीममेट्स पे ज़्यादा फोकस थे, तो बस इजीली मतलब मैं वहाँ से निकल गई। मैं इस साइड आई बट मुझे कोई भी दिखा ही नहीं, बट मुझे पीछे से पड़ी थी तो समहाउ बच ही गई। That was lucky, I guess. I was so low on HP. भाई इस तरफ Marked a स्मोक करो location. ना, हम निकले। Let's go. स्मोक की नहीं है। जाके रिच पकड़ेंगे ना। उनको पता है वो यहाँ से पड़ रही थी मुझे। We decided that हम इस साइड से मूव करेंगे जोन जाने के लिए, और वो रिच पे हमारे हम सामने लोगों पे कोई रिच नहीं पे। था। हमारे राइट साइड पे बंदे थे, लेफ्ट साइड पे भी थे, लेकिन हमारे सामने कोई नहीं था, तो हम इजीली जोन चले गए करते भी चल ही रही है। और हमने वहाँ पे होल्ड किया। Okay. मुझे Watch पड़ी out. थी यहाँ से, पता नहीं अब। कौन सा सामने है? We had the best spot, so we took it to our advantage, and हम लोग बस बातें भी कर रहे थे साथ में as usual. वो है यहाँ पे। Watch out. यार किल Flash देखो, नजर आ प्ले रहा है। जोन से इतने मर रहे हैं साइड पे। हाँ वो लेफ्ट वाले आ रहे होंगे वैसे भी, ये जो यहाँ Watch पे out. लड़ रहे थे। मेरी गेम रेंडर हो रही है। मरियम उठ के ये पत्थर के सामने जाओ। यहाँ लेटो। हाँ इधर इधर पीछे, अभी इधर ही लेटो। यहाँ Watch पे out. लेटना चाह रही हूँ। Marked a ये सच्ची location. इजी हमने अपने दोनों साइड देखा कहाँ पे बंदे हैं, क्या कर रहे हैं, इसी ने मुझे और मारा नुबड़े ने। कौन अभी किससे तक फाइट जिंदा है। कर रहा है। दोनों साइड हमने नज़र रखी और somehow नाइस। वो देखो आउट ऑफ जोन आ रहे हैं। मरियम मुझे यहाँ पे पता था कि वो मरियम किसी ऊपर वो और से देखो, फाइट कर रहा था बंदा, ये तो एक और भी था, मैंने एक और फिर भी था सोचा ऊपर है कि जोन उनको के होल्ड पास, करूँ जिधर वरना वो स्मोक हमें हुआ है पीछे उधर से ऊपर। मारेंगे। तो मैंने यहाँ पे होल्ड किया एंड आई कवर टुक मिल हिम गया। डाउन। और उसके थोड़ा बाद आगे जाओ। हम लोग के सामने बस बस एक इधर ही स्क्वाड था। नाइस। अगले वाले पत्थर पे चली जाओ, स्मोक इस वाले मिड पे। हाँ इधर ये चीज उधर एक और भी, वो एक और भी उधर लेटा हुआ। अच्छा 3 है ब्रो। No. नोप। अब ये पूरा स्क्वाड था। मरियम Marked a location. थोड़ा भाई आगे नीड चलो, है। थोड़ा आगे चलो, थोड़ा आगे चलो। नहीं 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 है। पत्थरों का कवर है, ये लेकर वो देखो, एक स्मोक के राइट पे, पत्थर के राइट पे। मैंने 2 इसी के नेड सामने कराए लेकिन वो किसी को लगे ही नहीं यार। उधर नेड कर दो, दूर रहो, नेड कर दो एक पत्थर नेट से। से जाओगे सारे। थोड़ा थोड़ा आप दूर भी रहो। नेड करो, जितने नहीं है जितनी मेरे नेड है पास, सारे कर दो। चेरी तुम ट्री पे नेट आ चली जाओ। चेरी इधर नहीं, लेफ्ट वाले ट्री पे। यहाँ पे मैं डाउन हो गई और एक बंदा जोन से फिनिश हो गया। वो आई गेस आई थिंक हील बैटल कर रहा था, सो वो पूरा स्क्वाड नहीं था आई गेस। एंड फिर 2 बंदे इनके नॉक थे, आखिरी बंदा था और वो चेरी ने मार दिया। एंड देयर वी गो, इट्स ये बॉय।